बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बेहतरीन घरेलू टोटका। देसी मुर्गी की यखनी में काली मिर्च डालकर पीने से नज़ला ज़ुकाम खांसी गले की खराश से निजात मिलती है। नमक मिले पानी से गरारे करने से भी गले की सोजिश ख़त्म हो जाती है। दूध में हल्दी, थोड़ा सा अदरक का रस और काली मिर्च मिलाकर पीने से नज़ला ज़ुकाम खांसी में अफाका होता है। 1 ग्राम पानी में 3-3 चम्मच सेब का सिरका और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करें। प्याज काटकर तलवों पर रगड़ने से नज़ला ज़ुकाम से निजात मिलती है। हल्दी का इस्तेमाल भी नज़ला ज़ुकाम में मुफीद है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।